Techno TV। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल हैं आपके। दोस्तों, मैंने परचेज़ किया है सैमसंग गैलेक्सी A50 मोबाइल फ़ोन और मैं इसकी करने वाला हूं अनबॉक्सिंग। इसको मैंने दोस्तों सैमसंग स्टोर से ख़रीदा है 18,500 कैश में। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सबसे पहले इसको निकाल लेते हैं। एक सेकंड रुक जाइए। जस्ट सेकंड। ठीक है, इसको यहाँ से पिल ऑफ निकाल देते हैं, पिल कर लेते हैं, खींच लेते हैं। इसको कटर से थोड़ा सा काटना पड़ेगा। ओके दोस्तों, ये निकल गया है बाहर। सैमसंग की ब्रांडिंग है, सैमसंग गैलेक्सी A50 मॉडल नंबर। ये इसका EMI नंबर है। 21,000 रुपये की इसकी MRP लिखी हुई है। जून 2019 का ये मैन्युफैक्चरिंग है। चलिए इसको देखते हैं इसमें क्या दिया है। तो दोस्तों, एक क्लियर केस इसके साथ फ्री आया है। एक ये क्लियर केस है जो होना भी चाहिए हर फ़ोन के साथ में। ये इसका ब्रोशर है, चाहे तो पढ़िए चाहे तो मत पढ़िए। क्विक स्टार्ट गाइड, वारंटी कार्ड, ज़रूरत नहीं है इसकी भी। ये केस काफ़ी अच्छा है, ट्रांसपेरेंट है, बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक है। तो दोस्तों, ये इसका मेन हैंडसेट एंड ये है इसका चार्जर। फास्ट चार्जिंग चार्जर है, गुड क्वालिटी चार्जर। ये इसका ईयरफोन एज ऑलवेज गुड क्वालिटी है। सैमसंग की ब्रांडिंग की हुई है। सैमसंग ब्रांडिंग, बढ़िया क्वालिटी की ईयरफोन साथ में है। 3.5 mm का जैक है। USB केबल है। दोस्तों, टाइप सी USB केबल है इसका। जो मोबाइल चार्जिंग केबल है वो टाइप सी है, एंड्रॉयड नहीं है। फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट कर सकता है। ये केबल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है। सिम इजेक्टर ये दिया हुआ है साथ में, जो कि काफ़ी ज़रूरी होता है। दोस्तों, ये ब्लू कलर में मुझे मिला है। 3 कैमरा है इसके, 3 कैमरे के साथ ही आता है। तो प्लास्टिक में निकाल देता हूँ। चलिए इसका वेट करते हैं जब तक ये फ़ोन रिबूट नहीं हो जाता।
एक्सेप्ट कर लेते हैं बाकी चीज़ों को। फेस रिकग्निशन बाद में करेंगे। दोस्तों ये फ़ोन स्टार्ट हो गया है। बहुत शार्प कलर हैं दोस्तों इसके। टच क्वालिटी काफ़ी सेंसिटिव है, बहुत अच्छी टच क्वालिटी दी है। सैमसंग के फ़ोन हमेशा से ही अच्छे आते हैं। कैमरा क्वालिटी एक बार देख लेते हैं। कैमरा क्वालिटी दोस्तों इसकी बेस्ट है, वर्ल्ड क्लास कैमरा क्वालिटी है, आप देख सकते हैं। फ्रंट कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। तो शुक्रिया दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट्स मिल सके।